हेलो फ्रेंड्स, आई एम डॉक्टर श्वेता बिहानी। आज बात करते हैं एलर्जिक ब्रोंकाइटिस की। लगातार व बार बार खांसी आना, श्वास लेने में तकलीफ होना, गड़गड़ाहट की आवाज़ जिसे वीजिंग कहते हैं, छाती में दर्द व कमज़ोरी होना। यह समस्या बहुत कॉमन हो चुकी है, स्पेशली छोटे बच्चों में। एलर्जेंस, डस्ट, पॉल्यूशन, केमिकल्स व चेंज ऑफ वेदर, यह सब कारण होते हैं। बट क्या इन सब से बचा जा सकता है या इस पर हमारा कंट्रोल है? नहीं। बट विथ आवर होम्योपैथिक मेडिसिन वी कैन मेक आवर लंग्स स्ट्रॉन्ग एंड बिल्ड द इम्यूनिटी। सो फ्रेंड्स, ब्रीथ वेल, लिव हैप्पीली with homeopathy. Namaste.